बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज इतवार 1 दिसंबर और आने वाले 10 से 12 रोज़ के दौरान मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा। नाज़रीन, आज बारिशों के ज़बरदस्त ताकतवर सिलसिले की वजह से कौन कौन से इलाकों में गिरज चमक के साथ बारिश के इम्कान, स्मॉग और धुंध की क्या सूरत रहेगी, बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले चंद घंटों के दौरान मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों और शिमाल मशरकी इलाकों के साथ चंद वस्ती इलाकों में भी गिरज चमक के साथ बारिश के इम्कान मौजूद, जबकि मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा। तफसीलात के मुताबिक आज शाम रात और अगले 24 से 36 घंटों के दौरान खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर इलाकों, शिमाल मशरकी और बालाई और वस्ती पंजाब के भी चंद इलाकों में, शिमाल मशरकी इलाकों में गिरज चमक के साथ बारिश के इम्कान मौजूद। बाज़ इलाकों में यानी यालाबारी और पहाड़ों पर बर्फबारी के इम्कान मौजूद। तमाम सूबों का तफसीलात ज़िक्र करें तो आने वाले 24 घंटों के दौरान नारवल, सियालकोट, गुजरांवाला, फैसलाबाद, सरगोदा, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खुशाब, सरगोदा, लिया, बखर, देर गाजी खान दीगर इलाकों में मौसम जुज़वी तौर पर अबरारूद और शाम रात की औकात में सर्द रहने का इम्कान है और इक्का दुक्का मकामात पर धुंध का सिलसिला जारी रहने का इम्कान है। बात की जाए सुबह बलूचिस्तान का, जहाँ ज़ियारत, किला सैफुल्ला, पेशन, ज़ोब, मूसा खलीला, लियारी, बारखान, सिबी और दीगर इलाकों में गिरज चमक के साथ बारिश और सिंध के ज़्यादातर इलाकों में मौसम कुछ ज़बरदस्त सर्द रहने और शदीद धुंध और दिन के दर्जा हरारत में गर्मी की शिद्दत में इजाफा होगा और रात को स्मॉग और धुंध छाए रहने का इम्कान है। अपने इलाके के मौसम जानने के लिए शहर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।